अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज है हमारी DHA रेहबर कंस्ट्रक्शन जर्नी का पार्ट 1। सुबह सुबह हम अपनी लोकेशन पर पहुंच गए थे और आते ही हमने काम शुरू कर दिया। अभी जो आप देख रहे हैं, यहाँ जमीन की खुदाई चल रही है और हमारा वर्कर जमीन के अंदर उतरकर काम कर रहा है। दोनों तरफ मिट्टी लगी हुई है और बीच में जगह बनाकर खुदाई हो रही है। ये स्टेप देखने में सिंपल लगता है, लेकिन यही सबसे इम्पोर्टेंट होता है, क्योंकि इसी पर पूरे घर की बुनियाद डिपेंड करती है। शुरू में थोड़ी मुश्किलें आती हैं, कभी मिट्टी हार्ड होती है, कभी अनइवन होती है, लेकिन हमारी टीम ने काफी अच्छे से इसको हैंडल कर लिया है और जैसा कि आप देख सकते हैं, काम की स्पीड भी काफी अच्छी चल रही है। इंशाअल्लाह इसी तरह काम चलता रहा तो हम जल्दी नेक्स्ट फेजेस तक पहुंच जाएंगे। अभी तो ये सिर्फ शुरुआत है, आगे आप और भी जबरदस्त प्रोग्रेस देखने वाले हैं। आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट पार्ट में और प्रोग्रेस देखेंगे। हमारी इस जर्नी के साथ जुड़े रहने के लिए हमें फॉलो करें। अल्लाह हाफिज।